देखिए भाइयों, जैसे कि आपको हम ईंटा दिखा रहे हैं, देखिए गौर से। इसमें दोनों तरफ होल है, एक इधर से होल है। सेम डाई हम अभी बना रहे हैं, देखा। ये देखिए सेम डाई है उसी का। देखिए इससे होल हो जाएगा जब प्रेसिंग होगा इसमें मिट्टी डाल के। और ये आपका टॉप पंच है, देखिए सेम। एक पंच का जो धार है खड़ा रहना चाहिए। यदि आप चाह रहे हैं कि ऐसे ऐसे वीडियो हम आपके पास भेजते रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। शुक्रिया।